Hello everyone, welcome to my channel Travel with Amy. So today I'm in Allison and I have a plan to go for a hiking today. So I have searched like hiking in Allison is like really famous. Most of the local peoples go for a hiking every day in Allison. I mean, I will say all in Norway, the people go for a hiking. But here is Sugarloaf Mountain hike is really famous. So that's why I had planned to go for the Sugarloaf Mountain hiking today. So I'm gonna go and see how it looks like because I love to do the hiking. I've done the climbing, I've done the hiking most of the places. I love these activity tours, so that's why I want to try this as well. So let's go and have a look. Now we are heading to our location for the hike. So it's not a long drive, but it's gonna take almost 15 minutes to arrive there. Look at these people, they are celebrating their national day today. So it depends, in Norway most of the places they celebrate on a different days, but they are actually celebrating the whole in the whole Norway they are celebrating on 17th of May is a national day for them. But it depends. Some places they actually celebrate later also. So now it's gonna be taking 15 minutes. So let's take a nice drive and just watch outside and listen to the guide. Our hike is going to start. The hike itself is going to last about 45 minutes, 1 hour average to go up, but we're going to take our time. You're on holiday, so no need to hurry, no need to run, please don't. And hopefully we're going to have a lovely view of the area from the top. So now we actually arrived in our location, so we're gonna start our hike from here. As you can see, my background is so lovely here. So look at these houses. It's really pretty place. Or Norway mein, I will say, you know, Norway to bahut hi khoobsurat hai hi. Hamesha se nature beauty hai. Aur aaj hum log jo hiking karne wale hain usme dekhte hain kitna maza aata hai. Kaun kaun se type ke adventurous honge. And let's see. Abhi to we just started. This is my group here. At my back. So this is the start here. So from here I feel like it's the real hike is here. As I can see, the people are going up and up, and even this path is not that great. It's actually proper for hiking. Yeah, because it is outdoor. So after like 10-15 minutes, everybody is trying to struggling here. It's actually a fun thing to do this hike. बहुत मजा आ रहा है hiking पे, और यहाँ पे लोगों को I can see लोग पागल हो रहे हैं. Not पागल, but yeah, थकान हो रही है सबको. You know, मेरे आगे पीछे सब बुड्ढा बुड्ढी है. बहुत शौक है भाई लोग को आने का. सीरियसली इनका बस चले तो 90 में भी ये लोग बोलेंगे हमको पहाड़ चढ़ना है. क्या कर सकते हैं, लेके तो जाना पड़ेगा, है ना. और इनकी वजह से हमको भी जाना पड़ता है. अभी देखो इनको मज़ा आ रहा है हाइकिंग करने में. बहुत मज़ा आता है इनको, क्योंकि क्या है, फिटनेस पे ये लोग बहुत ज़्यादा ध्यान देते हैं. इसकी वजह से इनको अच्छा लगता है हाइकिंग करना, और इट्स अच्छा भी है. तो यहाँ से अभी ऑलमोस्ट हाफ एन आवर तो हो गया है. सबको गर्मी लग रही है, कपड़े उतार रहे हैं अपने अपने, देख सकते हो. अब हमारी गाइड जो है सबको बोल बोल के भाई तुम हॉलीडे पे हो, सबको एड़ा बना रही है. ठीक है, हॉलीडे पे कौन इतना चलता है भाई साहब, कौन चलता है बताओ. आदमी क्या है ना, इंग्लिश में बात नहीं कर सकते, क्योंकि जो गाइड है वो समझ जाएगी. और यहाँ के जो बुढ़े बुढ़िया हैं
वो भी समझ जाएंगे कि भाई हमारे लिए तारीफ कर रहे हैं, हमारी तारीफ हो रही है, फिर मेरी कंप्लेन कर देंगे जाके, है ना। तो इसके लिए ये बुड्ढा बुड्ढी से ज़रा थोड़ा दूर रहने का, दूर रहते बट कोई नहीं यार। तो एक्चुअली क्या है ना, मतलब ये लोग ही असली जिंदगी जीते हैं, वरना अपने इंडिया में तो यार 50-55 में ढेर हो जाते लोग, है कि नहीं। फाइनली ये कोई एक व्यू पॉइंट आया है, लेट मी शो यू गाइस। यहाँ पे सब लोग रुके हुए हैं, ठीक है, सब लोग रुके हुए हैं, देख रहे हैं व्यू पॉइंट। बेसिकली ये वही है, खाली हम लोग और ऊपर ऊपर आते जा रहे हैं। वी आर गोइंग अप एंड अप, as you can see they are coming up now. So it's almost the similar view from up here also. तो ये शुगरलम माउंटेन, जहाँ से भी देखो ऐसा ही लगेगा। अभी बुड्ढे लोग के लिए तो अच्छा ही है, इतना हाइक करना, इतना ऊपर बार बार जाना, लोग हैं मेरे आगे भी है पीछे भी है, एंजॉय कर रहे एडवेंचर का, और एडवेंचरस टूर करना चाहिए, बहुत अच्छा एक्सपीरियंस मिलता है। I was about to fall, but बच गया। ये व्यू देखो भाई साहब, ये व्यू देखो, ऐसे व्यू के लिए तो लोग इतनी मेहनत तो कर ही सकते है ना। बट लेट्स फोकस ऑन आवर हाइक, बिकॉज मैं ही सबसे पीछे हो गया हूँ, ठीक है, ये फोटोज की वजह से। सो आई हैव टू रन अप, और भी ऊपर जाना है। कैन यू सी दैट, क्या बोलते हैं, जियो का टावर जियो का टावर यहाँ पर भी है भाई लोग, यहाँ पर भी है, तो वहाँ तक जाना है। बट स्टिल इट इज़ अ लॉन्ग वे टू गो अप, बट कोई नहीं, पहुँच जाएंगे थोड़ी देर में। यहाँ तक पहुँच गए, ऑलमोस्ट 75% भी कवर्ड, स्टिल 25-30% लेफ्ट नाउ। ये देखो आप लोग, ये व्यू देखो यार, इतना काम, वाटर, स्नो, माउंटेन, सब कुछ है, बहुत ही अच्छा व्यू है। आई लव दिस व्यू सीरियसली। सो यू कैन सी द व्यू जो मेरे पीछे है, ओके, बहुत ही प्यारा नज़ारा है, बहुत ही प्रिटी लुक है। ये इसी को बोलते हैं नेचर भाई साहब, इसी को बोलते हैं, ठीक है। नॉर्वे इसी के लिए फेमस है, लोग नॉर्वे में इसी के लिए आते हैं, नेचर के लिए और फ्रेश एयर के लिए, है ना। बाकी लुक तो बहुत ही अच्छा है, एज आई कैन सी माई शिप हियर, और ये आई कैन सी माई शिप ऑल्सो। बहुत दूर है, इतना दूर वापस भी जाना है, और अभी तो फिलहाल ख़त्म नहीं हुआ है, तो विल सी, थोड़ा टाइम और लगेगा, मे बी विल टेक 10-15 मिनट्स मोर, बट चलेगा, इट इज़ वर्थ इट। सो ये जो है, ये दूसरा व्यू है, मतलब ये लोग का समर सीजन है, बट स्टिल बहुत स्नो है यहाँ पे। Beautiful. आज तो फिर भी वेदर बहुत अच्छा है, क्योंकि एज आई स्पोक टू गाइड, बात करके देखा मैंने, तो गाइड इज सेइंग स्टिल इट इज ड्राई टुडे, इट्स नॉट टू मडी टुडे, अदरवाइज नॉर्मली इट्स ऑलवेज मडी, बट नाउ यू नो समर सीजन चालू हो गया है, तो नाउ इट्स गेटिंग ड्राई एंड ड्राई। तो इसके बाद जो भी टूर्स होंगे आगे के मंथ में, वो थोड़े अच्छे होंगे, ड्राई होंगे, ठीक है। सो दैट विल बी ईजी फॉर everyone. ये देखो आप लोग, एक बात तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आई मीन दिस इज हार्ड, ओके, बट आई हैव डन द क्लाइंब द पीटन्स, क्लाइंब द पीटन्स एज आई कैन से
That was, I mean, this hike is like 20% of climb the Petans. Petans, I think aap Google kar lo. Petans is very famous in West Indies, in Saint Lucia. Okay, और वो बहुत मतलब बहुत ही ज़्यादा hard है. उसको climb करने के लिए we took approximately 2.5 hours. और वो पूरा incline है. ऐसा भी नहीं है कि you'll have a flat surface, flat and then incline. वो straight incline है ऐसे. Okay, then you have to climb up, which is very very difficult. तो वो किया था, मतलब ये तो मेरे लिए बहुत ईजी लग रहा है, बहुत ईजी है भी फिलहाल, ठीक है, क्योंकि उसके अंदर लोग जो है वो हार मान लेते हैं. वो लोग बोलते हैं बस अब इससे ज़्यादा मैं नहीं कर सकता या मैं नहीं कर सकती, बट लुक एट देम, चढ़ते ही जा रहे हैं. ओके, ये आज ऊपर पहुँच के ही रहेंगे. तो ऐसे थोड़ा थोड़ा स्नो गिर रहा है ना, बट ये स्नो नहीं है, ये फॉग है, बट स्टिल ये कैमरे में ऐसे थोड़ा कैप्चर हो रहा है. ओके, बट फॉग बहुत ज़्यादा हो गया है. अभी ऊपर जाकर कुछ दिखेगा नहीं, आई नो, बट स्टिल चलते जाएंगे, देखते जाएंगे ऊपर. आयला कितना दूर है अभी, ऐसा अभी रियलाइज हो रहा है बहुत ज़्यादा दूर है, पहुंच ही नहीं पा रहे. हमें लगा ये यहाँ पर रुकना है, देन वी आर ऑलमोस्ट देयर, बट ख़त्म होता ही नहीं है ये, बस चलते जा रहे हैं, हाइक करते जा रहे हैं. भाई देख लो सब ऊपर सबको. अभी तो फिलहाल कुछ भी नहीं दिख रहा है, स्टिल वी हैव टू गो अप देयर, ठीक है, बहुत ऊपर है, अभी भी थोड़ा ऊपर है, बट स्टिल चलना है, ठीक है. यहीं से मुझे कुछ नहीं दिखाई दे रहा है, तो आई डोंट नो ऊपर क्या ही दिखेगा, बट चल के देख लेते हैं कि थोड़ा अभी कुछ दिखता है कि नहीं. अब इतना मेहनत किया है, ज़्यादा कुछ मिस नहीं किया है, बस एक ज़्यादा एक्स्ट्रा पॉइंट था एडिशनल.